फ्रेंड्स, मैं हूँ रंजन गौतम। मेरे पास एक जियोफोन 320 के हैंडसेट है। तो उसमें प्रॉब्लम क्या है कि उसकी जो माइक्रोफोन है ये सिर्फ ज़्यादा सुने नहीं दे रहा है, तो हल्का हल्का सुने दे रहा है। तो उसका जो सॉल्यूशन मैं आपको बता रहा हूँ। उससे पहले जो मेरे चैनल पर नया है सब्सक्राइब कर लीजिए और मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक जरूर दे दे। तो ये है हमारा जियोफोन 320 के हैंडसेट है और उसका प्रॉब्लम क्या है, उसके माइक प्रॉब्लम है। ठीक है सर। तो यहाँ दोस्तों देखिए, उसको पहले आप यहाँ पर मैं आपको जानने के लिए यहाँ पर उसकी लिख लेता हूँ कि उसका मॉडल नंबर क्या है। तो मॉडल नंबर लिखने से मैं यहाँ पर लिख देता हूँ जियो। तो दोस्तों जियो भी, ये आपकी मॉडल है। और उसकी क्या करेंगे, माइक सॉल्यूशन। तो आपको यहाँ पर सिर्फ क्या करना है, एक कैपेसिटर है उसको रिमूव करना है। तो देखिए एक कैपेसिटर आपको रिमूव करना है। ठीक है दोस्तों। तो वो कौन सा कैपेसिटर है, तो यहाँ पर दोस्तों देखिए ये आपके माइक, ये आपकी माइक, नहीं तो आपको ये आपकी माइक, तो आपको रिमूव करना है उसको। किसको, उसके ऊपर ये जो कैपेसिटर है उसको रिमूव करना है और कुछ नहीं। ठीक दोस्तों, ये जो कैपेसिटर है उसको रिमूव करना है। ठीक दोस्तों। तो प्लीज़ दोस्तों, हमारे वीडियो को अच्छा लगा तो एक लाइक ज़रूर दे दीजिए।